Learn the art of investing on MoneyWise. Hello and welcome to the Money Wise podcast. My name is Sheetal, and this is that time of the year when we are all either a little disappointed or supremely happy that a certain extra amount of money is going to come our way, either in the form of increment, which is great, or even a one-time bonus. Different companies do it in different ways, but we've decided to spotlight this area, right? What happens when you get some extra money into your kitty? Do you prioritize it towards buying a brand new car or that watch that you've been saving up for, or do you do something wiser? And that's just why we've got an expert joining us on the show. Pankaj Ladhaji is here. He's a seasoned mutual fund distributor with over 35 years of experience in his field. And he also has a very strong presence on YouTube. You might want to check him out. But Pankaji, welcome to the show and thank you so much for agreeing to be part of the MoneyWise podcast. It's a pleasure for me to be a part of this session. Thank you. So investing salary increment and bonus, Pankaji, is a theme today. And bonus and increment really sometimes go hand in hand and sometimes they don't. So do tell us about these two aspects being a golden vehicle for your investment strategy. Whenever you get this salary increment or bonus, think these things as an extra cash, not just like the extra cash. Rather, you should think as investment opportunity, maybe by lump sum or by SIP. Just like Warren Buffett says, sitting in the shed today because someone planted a tree long ago. Remember, it is not about just making money. It is about keeping money and growing it wisely. और रॉबर्ट टी कियोस्की भी अक्सर ये बात कहते हैं कि चैनलिंग योर एक्स्ट्रा इनकम एक्स्ट्रा मनी इनटू द म्यूचुअल फंड इज जस्ट लाइक मेकिंग योर मनी टू वर्क फॉर यू. यही आपको कंपाउंडिंग का बेनिफिट देता है. इसीलिए हम कहते हैं कि म्यूचुअल फंड का सबसे बड़ा बेनिफिट है न सिर्फ कंपाउंडिंग बल्कि इट गिव्स यू डाइवर्सिफिकेशन. डाइवर्सिफिकेशन जब भी आप एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट करते हैं यू कैन रीअलाइन योर पोर्टफोलियो. तो इट इज ऑलवेज बेटर टू गो फॉर एंड इन्वेस्ट फॉर लॉन्ग टर्म. उससे पहले ये मुझे क्लैरिफाई करना था पंकज जी, what should a person do before they make the decision to invest? What are the first few steps when they just received a salary or a bonus? Kya karna chahiye logon ko? This is most important question. First of all, you just need to check your financial health. Financial health means you need to make a balance sheet. Just companies make their balance sheet where they put left hand side their liabilities and right hand side their assets. Jab se hi aap liabilities aur asset ko dekhenge, to sabse pehle remove all liabilities which is not earning money for you. Like you have purchased a car and you have taken a car loan, personal loan. जो भी पैसा आपके लिए ग्रो नहीं कर रहा ऐसी कोई भी लाइबिलिटी है जस्ट पे ऑफ देम फर्स्ट ऑफ ऑल. जैसे ही आप उनको पे करेंगे, क्योंकि हम अक्सर एक बात कहते हैं कि आपके पोर्टफोलियो में कोई भी लोन नहीं होना चाहिए अदर देन हाउस लोन या फिर एजुकेशन लोन. कोई भी लोन जो आपके लिए पैसा वेल्थ क्रिएट नहीं कर रहा है वो लोन आपके पोर्टफोलियो में नहीं चाहिए. तो सबसे पहला आपको करना है बैलेंस शीट चेक करना, लोन को क्लियर करना. जब आप ये काम कर चुके हैं देन स्टार्ट थिंकिंग अबाउट इन्वेस्टिंग. Then only you should invest. Otherwise, just reduce your debt only. Does this investment strategy of an individual really change? क्या आपने ये देखा है कि किसी को बोनस या इंक्रीमेंट मिला है और सडनली वो अपने एडवाइजर के पास में जाके ये कह रहा है कि और कह रही है कि मुझे मेरा स्ट्रैटेजी बदलना है. Does that really have a effect? और ये मतलब ख्याली पुलाव है थोड़ा कि we thinking that इतना बड़ा इंक्रीमेंट मिलेगा कि कुछ तो डेंट होगा मेरे फाइनेंशियल स्ट्रैटेजी में. यहाँ एक बात मैं बता दूं, जनरली लोग जो समझदार लोग होते हैं वो अपने इन्वेस्टर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के पास जाके ही बात करते हैं कि आप हमें रीअलाइन कर दीजिए हमारे पोर्टफोलियो को. और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि व्हेनेवर यू गेट दिस इंक्रीमेंट और बोनस इट इज अपॉर्चुनिटी फॉर यू टू फाइन ट्यून योर इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी. लेकिन एक बात ध्यान रखें, इट इज ऑल अबाउट फाइन ट्यूनिंग, नॉट अबाउट चेंजिंग योर स्ट्रेटेजी. नो मैटर वॉट हैपन्स टू यू, स्टिक टू योर ओरिजिनल प्लान. आप उसको फाइन ट्यून कर सकते हैं, उसको रीबैलेंसिंग कर सकते हैं. यहाँ एक बात ध्यान रखना है कि आपकी इनकम बढ़नी चाहिए आपके इन्वेस्टमेंट से. जो ये एक्स्ट्रा इनकम जनरेट हो रही है ये आपके पोर्टफोलियो को रीबैलेंसिंग या अपने गोल को रीअलाइन करने के काम आएगी. यदि आप अपने पोर्टफोलियो को या अपने गोल से बहुत जल्दी पास पहुंच जाएंगे तो इट इज बेटर फॉर यू. और चाहे वो शॉर्ट टर्म गोल हो चाहे लॉन्ग टर्म गोल हो. तो इसलिए
कई लोग आते हैं, जो नहीं आते हैं उनके लिए एक लेसन होना चाहिए कि इट इज टाइम टू रीअलाइन योर पोर्टफोलियो. दैट पार्ट इज वेरी क्लियर. नाउ व्हाट वी नीड मोर क्लैरिटी ऑन, पंकज जी, इज द अप्रोच विद रिस्पेक्ट टू अपोर्शनिंग दिस फंड इफ इट हैज कम टू यू. शुड इट बी टुवर्ड्स योर शॉर्ट टर्म गोल्स और शुड इट बी टुवर्ड्स योर लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएशन प्लान्स? जब तक हम शॉर्ट टर्म गोल की बात करते हैं, शॉर्ट टर्म गोल मीन्स कि आप खर्चा करना चाहते हैं बहुत जल्दी. इट मीन्स कि आपको डोपामाइन रिलीज करना है, क्योंकि कभी भी आप खर्चा करते हैं तो उसमें आपको खुशी मिलती है. लेकिन क्या खुशी सिर्फ इसी में मिलती है? क्या आपको खुशी से ज्यादा आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है? खुशी, शॉर्ट टर्म खुशी, नियर टर्म खुशी या लॉन्ग टर्म सेफ्टी, विच इज मोर इम्पोर्टेंट फॉर यू? सपोज क्यों गेन मिला, आपने क्यों खर्चा किया, वो खत्म हो गया. लेकिन आज की जो सबसे बड़ा चैलेंज है इन्वेस्टर के सामने वो है 30-30-30 का चैलेंज. जिस समय अंग्रेज इंडिया में आए थे उसमें इंडिया की एवरेज एज थी 31 इयर्स, और जब अंग्रेज 1947 में गए थे देन देयर आवर एवरेज एज वाज 47 इयर्स, और आज 75 ईयर बाद में ये है 65 की. आपको क्या लगता है, जब एक 80% जो हमारे व्यूअर्स सुनेंगे उनकी जब रिटायरमेंट आएगी तो उनकी एवरेज एज होने वाली है 85-95. एवरेज हम यदि 90 भी मान लें तो 30 साल उनका लग गया किस काम में, उनका एजुकेशन में या जॉब सर्च करने में. 30 साल उनका आया किस में, उनका अपने अर्निंग में. लेकिन नेक्स्ट जो 30 साल है इसके लिए अरेंजमेंट करना ही आज की सबसे बड़ा चैलेंज है. और ये जो जनरेशन मिलेनियन और जनरेशन जेड है उनका सबसे बड़ा चैलेंज ही यही है कि वो अपने प्रीवियस जनरेशन से पुअर है. तो यदि उन्होंने आगे प्लानिंग नहीं की तो उनके लिए बहुत प्रॉब्लम हो सकती है. तो ऐसे में उन्हें ये बैलेंस करना होगा, क्या उन्हें शॉर्ट टाइम में डोपामाइन रिलीज करना है या फिर लॉन्ग टर्म में सेफ्टी, किसको ज्यादा प्रेफर करेंगे, और उसको बैलेंस करना होगा. और हाँ, यदि हम शॉर्ट टर्म की बात करते हैं तो शॉर्ट टर्म में यदि वो इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं फिर भी उन्होंने डिसाइड कर लिया कि मुझे शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट करना है, तो लिक्विड फंड, डेट टाइप ऑफ फंड जहां सेफ्टी ज्यादा है और लिक्विडिटी ज्यादा है वहां डाल सकते हैं. और यदि लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट का डिसाइड किया है तो उनके पास दो ऑप्शन है. नंबर एक, सिस्टमेटिक ट्रांसफर प्लान लें जिससे कि वो रीबैलेंसिंग कर सके, बल्कि एवरेज आउट कर सके अपने पोर्टफोलियो को, या फिर बैलेंस एडवांटेज टाइप ऑफ फंड जिससे इक्विटी ओरिएंटेड हाइब्रिड फंड में हम इन्वेस्टमेंट का एडवाइस कर सकते हैं इनको. पंकज जी, यू हैव रियली आई थिंक पानी फेरोड ऑन टॉप ऑफ माय प्लान्स टू गो क्विकली एंड बाय दैट घड़ी. वैसे मुझे इंक्रीमेंट तो मिला नहीं है, फिर भी इफ इट कम्स एनी टाइम सून आई एम सर्टेनली नॉट गोइंग टू स्पेंड इट ऑन अ वेकेशन और अ घड़ी. आई एम गोइंग टू थिंक लॉन्ग टर्म एज यू हैव सजेस्टेड टू अस. बट हियर्स अनदर इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, राइट? डाइवर्सिफिकेशन, यू डिड टॉक अबाउट दैट, आपने इस बारे में बात की पहले शो पे, पर इस पे इफ यू कैन गिव सम एडवाइस ऑन हाउ इन्वेस्टर्स कैन यूज योर एडिशनल इनकम टू डाइवर्सिफाई देयर पोर्टफोलियो effectively. Why we talk about diversification? इसका सबसे बड़ा रीजन है, that is risk को minimize करना, risk को reduce करना, ना कि return को बढ़ाना, volatility को reduce करना. और इसीलिए generally आपने always अपने saying सुनी होगी, don't put all your eggs in one basket. It is about spreading the risk. It is not about increasing the return. तो जब हम diversification की बात करते हैं, तो generally अक्सर मैंने देखा है कि investors के portfolio में gold का allocation बहुत कम है. क्या वो गोल्ड म्यूचुअल फंड नहीं ले सकते? ले सकते हैं, लेकिन जब भी हम गोल्ड की बात करते हैं, दे यूजुअली टेक, वी हैव सो मच ऑफ ऑर्नामेंट्स विद माय वाइफ, बट दैट इज नॉट योर इन्वेस्टमेंट. एक बार अपनी वाइफ को जाके बोलिए, या आपको भी कोई बोला जाए कि लाइए कुछ ऑर्नामेंट्स दीजिए, आज मुझे पैसे की जरूरत है, मैं बेच के आता हूँ, क्या आप बेच के आ पाएंगे? क्या आपकी वाइफ अलाउ करेगी? तो दैट इज नॉट योर इन्वेस्टमेंट, दैट इज फॉर योर कंजम्पशन. इट इज जस्ट लाइक दैट कि आप अपना फ्रिज नहीं बेच सकते, आप अपना एसी नहीं बेच सकते, तो वो आप बेच नहीं सकते. तो आपको रियल में एसेट एलोकेशन करना है. यू नीड टू डाइवर्सिफाई इवन इन गोल्ड, और इसके अलावा डेट और इक्विटी और लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल एसेट्स में फ्लक्चुएशन को कम करने के लिए डाइवर्सिफिकेशन करते हैं, वो तो अपने आप हो गया. लेकिन एज ए गोल्ड, गोल्ड को भी रियल में आपको प्रॉपर इन्वेस्टमेंट के लिए डाइवर्सिफाई करना होगा, और साथ में डेट और इक्विटी में भी ध्यान दिया जा सकता है. अब बात करें कुछ गलतियों के बारे में, विच यू सी पीपल मेक commonly when it comes to investing this extra kind of income, and if you can point us in the direction of how to avoid these typical mistakes that people make. Carl Richard kya kehte hain, the biggest risk is not the market but your own behavior. It is time to be rational. It is time to focus on your final long term financial success, not on short term goals ya short term expenditure. To aise isme sabse pehla kaam ye karna hai
आपको रेशनली सोचना है क्या आपको वास्तव में खर्चे की जरूरत है या वेल्थ क्रिएशन या सेफ्टी की जरूरत है। अकॉर्डिंगली पहले ही मिस्टेक ये करते हैं कि वो खर्चे ज्यादा करते हैं, क्योंकि पहले से कमिटमेंट होता है कि जब भी मेरा इंक्रीमेंट होगा बच्चों को ये दिला दिया जाएगा, स्पाउस को ये दिला दिया जाएगा, पेरेंट्स को ये दिला जाएगा, फैमिली में सब अपने अपना जितना इंक्रीमेंट होता है उससे ज्यादा तो प्लानिंग लेके बैठे होते हैं। तो सबसे पहली मिस्टेक तो ये करते हैं। सेकेंड मिस्टेक, यदि फिर उसके बाद में कुछ बच जाता है तो तुरंत उन जैसे ही लोगों को पता लगता है कि इनके पास पैसा है, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, तो देयर आर पीपल, वो आते हैं आपके पास, दे आर हियर टू मेक यू मोर रिचर। क्यों? क्योंकि आपके पास पैसा है। जिनके पास पैसा नहीं है उनको पैसे वाला बनाने के लिए कोई नहीं आता है। लेकिन जब आपके पास पैसा आ जाता है या आपको खबर लग जाती है तो इनको बोनस मिला है, तो ऐसे टाइम पे कोई भी जल्दीबाजी का डिसीजन नहीं करके बल्कि आप होमवर्क करें और सोच समझ के रेशनल डिसीजन दें। तीसरा जो मिस्टेक करते हैं, जब एक्स्ट्रा पैसा आता है तो वो ऐसा लगता है कि जैसे फ्री का पैसा आ गया हो। डोंट इग्नोर इट। ये आपकी रिस्क टॉलरिंग कैपेसिटी को ध्यान में रखिए, गोल्स को ध्यान में रखिए, और इसको रिस्क प्रोफाइल को ध्यान में रखते हुए इन्वेस्टमेंट करना है, न कि एक्स्ट्रा मनी को फ्री मनी मानते हुए। कैसे भी इन्वेस्टमेंट कर दो, क्या फर्क पड़ता है, बोनस है। तो ये तीन नॉर्मली जो मिस्टेक है जो मैंने अक्सर इन्वेस्टर्स में देखी है। स्पीकिंग ऑफ द फ्यूचर पंकज जी, you know, I'm hoping that everybody does a good job at work and constantly gets rewarded every year with an increment or a bonus or both in some cases. But if this is the case, right, if one can count on some sort of an increment coming one's way, how can consistent investing of this salary increment or bonus money really impact one's financial future? Help us connect the dots so we can wrap up the conversation on a very nice, happy kind of a note. Please tell us. यहाँ मैं अक्सर एक बात कहता हूँ मेरे इन्वेस्टर्स को कि यदि आप जॉब कर रहे हैं और 1/3 पैसा आप सेव कर रहे हैं और 10% की एनुअल आपको इंक्रीमेंट मिल रही है, तो 15 साल के जॉब के बाद में आपकी सैलरी की इनकम से ज्यादा आपकी पोर्टफोलियो की इनकम होनी चाहिए, और वो हो सकती है यदि आप 1/3 इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो, और साथ में इंक्रीमेंट का भी एटलीस्ट 1/3 इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो। तो आप सोचिए कि 15 साल बाद में कोई भी आप जब आपकी सैलरी की इनकम से ज्यादा आपकी पोर्टफोलियो की या पैसे इनकम हो जाएगी, आपका बॉस आपको ये नहीं कह सकता या मिसबिहेव नहीं कर सकता आपसे। आप कभी भी आप फ्री हैं, कभी भी अपनी जॉब को चेंज करने के लिए आप फ्री हैं, कोई भी बड़ा रिस्क लेने के लिए और डिसीजन लेने के लिए। तो ये फ्रीडम यदि आपको चाहिए तो फ्यूचर प्लानिंग में आपको वेल्थ तो क्रिएट करनी होगी। दूसरी बात, जनरली जब भी हम पैसे की बात करते हैं और मुझे पता लगता है कि मैडम के पास बहुत पैसा है, तो लोग जनरली आपको यही कहते हुए मिलेंगे कि इतना पैसा क्यों रख रखा है, एंजॉय करो, लाइफ जी लो, एक ही लाइफ मिली है। तो लाइफ हम क्यों जीना चाहते हैं, लाइफ कैसे जीना चाहते हैं? लाइफ जीने के लिए वो कहेंगे कि आप घूमने जाइए, आप ब्रांडेड कपड़े पहनिए, आप लग्जरी कार में बैठिए या लग्जरी चीजें कंज्यूम कीजिए। लेकिन मैं आपसे पूछता हूँ, इन सब चीजों को आप कर रहे हैं किसके लिए कर रहे हैं? क्या रियली आपके लिए कर रहे हैं या इन सब को फॉरेन जाकर, थाईलैंड जाकर या स्विट्जरलैंड जाकर फोटो खींचकर सोशल मीडिया पे डाल रहे हैं जिससे लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं? इसका मतलब ये आपके लिए नहीं कर रहे हैं बल्कि आप लोगों का अप्रिशिएशन लेने के लिए कर रहे हैं। तो यदि आपको अप्रिशिएशन लेने में एंजॉयमेंट मिलता है, खुशी मिलती है, तो यदि आपके पास पैसा है तो एक बात मान लीजिएगा कि लोगों का बिहेवियर आपके प्रति चेंज हो जाता है। कैसे? द मोर मनी यू हैव इन योर बैंक अकाउंट, पीपल बिहेव विद यू इन डिफरेंट वे। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि वेल्थ क्रिएशन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो न आपको खुशी देता है, डोपामाइन रिलीज करता है, बल्कि साथ में सेफ्टी भी देता है। और डायरेक्ट रेगुलर इन्वेस्टिंग आप जो करते हैं, पावर ऑफ यू गेट द बेनिफिट ऑफ पावर ऑफ कंपाउंडिंग, जस्ट लाइक प्लांटिंग ए सीड एंड रीप देम लेटर ऑन और हार्वेस्ट देम टुमारो। तभी तो हम कहते हैं कि खुशी आपको एक बार मिल सकती है लेकिन ये खुशी आपको परमानेंट मिलती रहेगी। और इसीलिए कहते हैं कि आपको लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट करना है और ये खुशी लेनी है। स्ट्रेटजी आपके पास 2-3 हो सकती है। नंबर एक, आप अपने नई SIP स्टार्ट कर सकते हैं। आप यदि प्रॉपर यदि आपके पास पोर्टफोलियो एलोकेशन नहीं है तो बूस्टअप कर सकते, तो अपने SIP को बूस्टअप करके स्मॉल कैप, मिड कैप या कोई भी टाइप का फंड जो आपके पोर्टफोलियो में नहीं है वो कर सकते हैं। टॉप अप SIP कर सकते हैं। आप लगता है कि आप रीबैलेंस नहीं कर सकते या आप हर साल इंक्रीमेंट तो 10% होना है लेकिन उसको आप मैनेज नहीं कर पाते हैं, तो स्टार्ट में ही टॉप अप SIP ले लें। ऑटोमेटिकली आपकी लाइबिलिटी की तरह वो डेबिट हो जाएगा आपके अकाउंट्स में और आप मस्त हो जाएंगे, आपका इन्वेस्टमेंट ऑटोमेटिकली होता रहेगा। तो इसलिए ओवरऑल ये कहना बहुत इंपॉर्टेंट है कि कंसिस्टेंसी के साथ में यदि आप इस तरह से इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपके लिए बहुत यूजफुल रहेगा। यहां मैं एक बात और कहना चाहूंगा, नेवर लेट योरसेल्फ गेट डिस्करेज। क्यों?
क्योंकि कई लोग इनिशियली एक दो बार यदि ऐसा करते हैं लेकिन धीरे धीरे डिस्करेज हो जाते हैं और वो किसी और चीजों से इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। ऐसे में आपको सिर्फ और सिर्फ इस बात पे ध्यान रखना है, आपको खुशी लेनी है किसमें, जिसमें बड़े लोग खुशी लेते हैं, पैसे वाले लोग खुशी लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन एंड दिस इज, आपने अपना पहला इंक्रीमेंट किस चीज पे स्पेंड किया था अगर आपको याद है, पहली जॉब जब आप 20 साल के थे शायद? आई बिलोंग टू ए बिजनेस फैमिली, मैंने तो हमेशा बिजनेस ही किया है और जब भी बिजनेस किया है हमने हमेशा बिजनेस में ही पैसा लगाया और इन्वेस्टमेंट ही कर रहे थे, स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर रहे थे। तो मैं तो आज भी इन्वेस्टमेंट ही करता हूँ और सबसे बड़ा एंजॉय तो इस बात का करता हूँ कि आपका बिहेवियर, जब आप लोगों का बिहेवियर चेंज देखते हैं ना, उसमें खुशी मिलती है, वो किसी चीज में नहीं मिल सकती आप। एक्सेलेंट, व्हाट अ नाइस कन्वर्सेशन पंकज जी, एंड थैंक यू सो मच फॉर हेल्पिंग अस अंडरस्टैंड दिस वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ लाइफ एंड लिविंग फॉर वर्किंग पीपल। इट्स अ टर्निंग पॉइंट एंड देयर आर सो मच ऑफ एक्साइटमेंट दैट कम्स इनटू वन्स लाइफ एट द प्रॉस्पेक्ट ऑफ एन इंक्रीमेंट, बट यू हैव गिवन अस सम गाइडेंस ऑन हाउ टू अप्रोच दैट फेज ऑफ लाइफ। थैंक यू सो मच फॉर गाइडिंग अस। थैंक यू शीतल, थैंक यू वेरी मच फॉर इन्वाइटिंग मी एंड थैंक यू टू ऑल द व्यूअर्स। थैंक यू वेरी मच। You're listening to Money Wise, brought to you by Bandhan Mutual Fund. Check out the rest of our series for more insights on investment and personal finance. Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme-related documents carefully.